हाँ तो दोस्तों स्वागत है श्रीदेव स्टील फर्नीचर गंगापुर भिलवाड़ा राजस्थान पर। तो दोस्तों आज हमारी फैक्ट्री पर एक और नई गाड़ी बनी है और इस गाड़ी का हमने ब्रांड नाम दिया है श्री सांवरिया सेठ पानीपुरी सेंटर के नाम से। और ये गाड़ी जो बनाई है बिल्कुल पूरी तरह से सिंपल सोबर गाड़ी बनाई है, ना ही कोई लाइटिंग पेंटिंग का काम, ये सिर्फ विनाइल प्रिंट के अंदर हमने खाली काम किया है। तो दोस्तों बनानी है अगर आपको भी ऐसी गाड़ी तो स्क्रीन पर नंबर दे रखा है, संपर्क करें श्रीदेव स्टील फर्नीचर गंगापुर भिलवाड़ा राजस्थान पर।